two, one. पहलगाम कश्मीर की वो धरती जिसे लोग जन्नत कहते हैं। ऊंचे पहाड़, बहती हवा और बैसरण का वो मेडो जहां सैकड़ों लोग सिर्फ सुकून ढूंढने आते हैं। लेकिन 22 अप्रैल 2025 को इस जन्नत में वो हुआ जो किसी ने सोचा भी नहीं था। दोपहर 2:30। सब कुछ सामान्य था। अचानक से 3 आतंकवादी जंगल से निकलते हैं, सेना की वर्दी में, हथियारों से लैस, AK-47, हैंड ग्रेनेड और पूरी प्लानिंग के साथ। आते ही उन्होंने गोलियां चलानी शुरू कर दी। बिना दया के वो दरिंदगी जिसे शब्दों में बयान करना मुश्किल है। 26 मासूम जिंदगियां हमेशा के लिए खामोश हो गई। छत जाना गल्ला तेरिया तो लगदा है यारा वे मैथों तेरा मन भरिया गल्ला तेरिया तो लगदा है यारा गल गल ते शक कर लै बार जरा भी नहीं हुण तेरी अखियां च मेरे लिए प्यार जरा भी नहीं मेरा ते कोई है नहीं तेरे बिन तेनू मिल जाना किसे दा सहारा वे तू मैनू छड्ड जाना गल्ला तेरिया तो लगदा है यारा। जम्मू कश्मीर में 2019 के पुलवामा अटैक के बाद सबसे बड़ा आतंकी हमला हुआ। पहलगाम की बैसरण वैली में हुए इस हमले में आतंकियों ने 26 बेकसूर लोगों को मार डाला, जबकि आतंकियों के इस कायराना करतूत में 13 लोग जख्मी हुए। मानेंगे वो दहलीज नहीं होती रब नाम की यार यहाँ कोई चीज नहीं होती और अब ओनू खो लैंदा जेड़ा होवे ओनू जान तो प्यारा वे तू मैनू छड्ड जाना गल्ला तेरिया तो लगदा है यारा तू सब जानदा है मैं छड्ड नहीं सकदी तेनू तेरी याद ने उंगलां ते रोज नचाना मैनू एको हुंदी ऐवे जिंदगी तू मिलना नी मैनू वे दोबारा वे तू मैनू छड्ड जाना गल्ला तेरिया तो लगदा है यारा।
आफिया कुरैशी और मेरे साथ विंग कमांडर व्योमिका सिंह आज आपको 6 से 7 मई 2025 की रात 1:05 से 1:30 बजे के बीच भारतीय सशस्त्र बलों द्वारा अंजाम दिए गए ऑपरेशन सिंदूर के बारे में जानकारी देंगे।